हाय फ्रेंड्स, ये 3G वेल्डिंग पोजीशन प्लेट है। हम लोगों ने 9 mm का 2 प्लेट लिया हुआ है और उसको ऐसे बीवल किया हुआ है दोनों सिरों में से। और इसके बीच में हम लोग जितने का हमारा राड है उसका रूट गैप रखा हुआ है। ये 2.5 का रोड इलेक्ट्रोड है, उतना ही हमने ऐसे रूट गैप रखा हुआ है, इसके बीच में मेंटेन किया हुआ है। आपको पहला रूट मारने का तो बिल्कुल सीधा चलने का। आपका हाथ थोड़ा डाउन होना चाहिए, जैसे ये मेरा हाथ है। राड बिल्कुल सीधा नहीं रखने का, थोड़ा ऐसा स्लाइटली डाउन रखने का राड। और आपका जो बिल्कुल सीधा जाने का पहले, ताकि जो भी इसके बीच में जो गैप है आप देख रहे हो वो पूरी तरह फिल होने का। इसका पेनिट्रेशन भी अच्छा आएगा और इसका आपको एम्पेयर है जो सिलेक्शन भी वो भी बिल्कुल इक्वल रखना होगा। जैसे 2.5 का इलेक्ट्रोड है तो आपको 100 एम्पेयर रखना पड़ेगा मैक्सिमम। और अगर अच्छा पेनिट्रेशन चाहिए आपको तो बिल्कुल सीधा चलने का, ऐसे ऐसे बिल्कुल सीधा चलेंगे आप, इधर आके रुकने का। तो इसको अच्छी तरह क्लीन करके साफ़ करके, और जहाँ का आपने स्टॉप किया है, जो फर्ज करो आप जहाँ पे रोकते हैं कहीं भी, उसको अच्छे से ग्राइंडिंग करने का। ग्राइंडिंग करके बाद में फिर इधर से इलेक्ट्रोड ऐसे स्टार्ट करने का वेल्डिंग, फिर वापस आके उसको मैच करते हुए आगे बढ़ने का ऐसे। इसके बाद जब भी आप आपका जब फर्स्ट रूट हो गया, जब इसको अच्छी से क्लीन करके साफ़ करके जब सेकंड राउंड मारोगे तो आपको ऐसे वेल्डिंग स्टार्ट करके इधर से एक दो ऐसे करते करते जाने का। 1 से 2 सेकंड एक साइड पे रुकने का, 2 सेकंड से 3 सेकंड तक, फिर दूसरी साइड जाने का। और फिर ऐसे चलने का, 1 2 करके, ये 2 या 3 ये ऐसे गिनती करते हुए जाओ, वो भी सही है। जैसे इससे हमारा 1 2, बाद में फिर 1 2, फिर 1 2, ऐसे ऐसे करते आपको मेंटेन करते हुए ऊपर चलना है। इसके बाद तो आपका फाइनल आएगा तो आपने 7018 लेना है। दूसरा 3.15 लेता 3.2 mm ले सकते हो। उसके लिए 120 से 125 एम्पेयर रखने का, और उसका जो फाइनल रूट मारने का जो लास्ट है इसमें जो 3 जहाँ तक मारने का, क्लीन करने का। तो ये आपका 3G वेल्डिंग पोजीशन है, इसके बारे में जानकारी दे रहा हूँ आपको।